तोता चूजे को उड़ान पर ले गया। सुप्रभात चूजे, तुम क्या कर रही हो? सुप्रभात तोते चाचा, मैं हवा में ऊंचा उड़ने की कोशिश कर रहा हूँ। हवा में ऊंचा उड़ना? ओ चूजे, तुम्हें चोट लग जाएगी। मुर्गियाँ बहुत ऊंचाई तक नहीं उड़ सकती। मगर मुझे बताओ कि तुम इतने उदास क्यों लग रही हो? ओ तोते चाचा, मैं इसलिए उदास हूँ क्योंकि मैं बहुत ऊंचा नहीं उड़ पा रहा हूँ। मेरे सभी मित्र मेरा मजाक उड़ाते हैं, इसीलिए मैं उड़ने के लिए इतनी कोशिश कर रहा हूँ। ओ नन्हे चूजे, इतना उदास मत हो, मेरे साथ चलो। आओ, चलकर तुम्हारे मित्रों से मिले। वे अभी-अभी अपने घर लौट गए हैं। वे उस पेड़ पर अपने घोंसलों में रहते हैं। वे बहुत ऊंचाई पर है। मैं वहाँ कैसे जा सकता हूँ? तुम इस बात की चिंता मत करो, बस मेरी पीठ पर बैठ जाओ। मैं तुम्हें वहाँ तक उड़कर ले जाऊंगा। आओ, मुझ पर चढ़ जाओ और मुझे कसकर पकड़ लो ना। आओ, अब चले। ज़ूम ज़ूम। चलो, अब तुम्हारे सभी मित्रों को बुला लेते हैं। बाहर आओ नन्हे पक्षियों, तुम्हारा मित्र चूजा तुमसे मिलने आया है। ओ चूजे, तुम इतनी ऊंचाई तक कैसे पहुंच गए? तुम तो ऊंचा कूद भी नहीं सकते। मैं तोते चाचा के साथ ऊपर आया हूँ। चाचा, देखो ना, वे मुझ पर हंस रहे हैं। बस करो नन्हे पक्षियों, चूजे का मजाक मत उड़ाओ। तो क्या हुआ अगर वह ऊंचा नहीं उड़ सकता? मुर्गी बहुत खास और उपयोगी पक्षी है। लोग इनके अंडे भी खाते हैं। चलो, अब मैं तुम सबको एक कहानी सुनाता हूँ। कहानी? बड़ा मजा आएगा। एक बार की बात है, एक बहुत विशाल वृक्ष था। उस वृक्ष पर अनेक पक्षी रहते थे। एक समझदार बूढ़ा उल्लू उस पेड़ का राजा था। एक दिन उस वृक्ष पर एक मोर आया और उसने कहा, मेरे रंग बिरंगे पंखों को देखो, यह तो सबसे सुंदर है। मैं सबसे अच्छा नाचता हूँ और देखो, मेरे सिर पर एक ताज भी है। इसलिए मैं सबसे अच्छा पक्षी हूँ। अच्छा, फिर क्या हुआ तोते चाचा? एक अन्य पक्षी ने उत्तर दिया,
मगर अपनी आवाज को तो देखो, यह मेरी जैसी सुरीली कहाँ है। जब मैं कू कू बोलती हूँ, लोग मेरी सुरीली आवाज को सुनते ही रह जाते हैं। इसलिए मैं सबसे अच्छा पक्षी हूँ। क्या तुम बता सकते हो कि यह किस पक्षी ने कहा था? मुझे पता है तोते चाचा, यह कोयल पक्षी है ना। इसकी आवाज बहुत सुरीली होती है। यह तो हर जगह पाया जाता है। देखो, यह मेरा मित्र, यह भी तो कोयल ही है। ठीक कहा चूजे, वह कोयल पक्षी ही थी। तभी एक और आवाज आई। उसने कहा, ओ तुम सब मुझे देखो, मेरे कितने सुंदर हरे पंख हैं और मेरी चोंच भी लाल है। मुझे हरी मिर्च और अमरूद खाना बहुत पसंद है। लोग मुझे बहुत पसंद करते हैं। पता क्यों? क्योंकि मैं उनकी आवाज की नकल कर सकता हूँ। इसलिए मैं सबसे अच्छा पक्षी हूँ। तोती चाचा, मुझे पता है कि किस पक्षी ने ये कहा। वह आपके जैसे ही एक तोता है। तोते के पंख हरे होते हैं और चोंच लाल। उसे अमरूद और हरी मिर्च खाना बहुत पसंद है। ठीक कहा, वह शरारती तोता था, मेरी तरह नहीं। तभी एक और पक्षी ने कहा, मेरी चोंच गुलाबी है। देखो, यह कितनी सुंदर है। मेरी स्लेटी रंग के पंख हैं और देखो, मैं कुर्रु भी बोल सकता हूँ। इसलिए मैं सबसे अच्छा पक्षी हूँ। यह जरूर कबूतर होगा। ठीक कहा, कबूतर के पंख स्लेटी रंग के होते हैं और चोंच गुलाबी। यह गुट्टर गू भी कहता है। तभी एक और पक्षी कूद कर आया। उसने कहा, सुनो सभी लोग, मैं सबसे अच्छा पक्षी हूँ, क्योंकि अपना घर बनाने के लिए मैं पत्तों को भी सिल सकता हूँ। मेरी चोंच कितनी खास है, बिल्कुल सुई की तरह। इसलिए मैं सबसे अच्छा पक्षी हूँ। तोते चाचा, यह जरूर दर्जी पक्षी होगा। केवल दर्जी पक्षी ही अपना घर बनाने के लिए अपनी चोंच से पत्तों को सिल सकता है। ठीक कहा नन्ही पक्षी। दर्जी पक्षी की चोंच बहुत खास होती है, जो पत्तों को सिलने में उसकी मदद करती है। तभी एक आवाज और आई। उसने कहा, टुक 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 टुक, मगर मेरी चोंच भी खास है। टुक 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 टुक, मैं अपनी चोंच से वृक्ष के तने में छिद्र कर सकता हूँ। टुक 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 टुक,
फिर इसमें छिपे कीड़ों को भी निकाल सकता हूँ। टुक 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 टुक। जब भी मैं अपनी चोंच से काम करता हूँ, टुक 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 टुक, ये खास आवाज भी आती है, टुक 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 टुक। इसीलिए मैं सबसे अच्छा पक्षी हूँ, टुक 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 टुक। सुनो चूजे, क्या तुम बता सकते हो कि यह कौन सा पक्षी था? हाँ तोते चाचा, मैं उस पक्षी को जानता हूँ। यह कठफोड़वा है। देखो, मेरा यह मित्र भी शिशु कठफोड़वा है। ठीक कहा चूजे। कठफोड़वा अपनी चोंच से वृक्ष के तने में छिद्र बना सकता है। तभी एक बड़ा पक्षी आया। उसने कहा, मैं सबसे अच्छा पक्षी हूँ। मैं मरे पशुओं को खाकर सब तरफ सफाई रखने में मदद करता हूँ। हा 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 हा। मैं आसमान में बहुत ऊंचाई तक उड़ सकता हूँ। इसलिए मैं सबसे अच्छा पक्षी हूँ। यह तो गिद्ध था। ओह, गिद्ध तो बहुत बड़ा पक्षी है। यह सभी मरे हुए पशुओं को खाता है। तभी एक और अन्य आवाज सुनाई दी। उसने कहा, मैं भी ऊंचाई तक उड़ सकता हूँ। मैं अपने पंजों से चूहों को पकड़कर उन्हें खा सकता हूँ। इसलिए मैं बहुत खास हूँ। इसलिए मैं सबसे अच्छा पक्षी हूँ। ओ तोते चाचा, वह जरूर चील होगी। यह चूहों को अपने पंजों में पकड़ लेती है। ठीक कहा, वह चील ही थी। तभी उन्हें एक और आवाज सुनाई दी। काऊ, काऊ, काऊ। मैं सबसे अच्छा पक्षी हूँ। मैं भी मरे पशुओं को खाकर गंदी जगहों को साफ कर देता हूँ। काऊ, काऊ। मैं काला और सुंदर हूँ। मैं हर जगह होता हूँ। इसलिए मैं सबसे अच्छा पक्षी हूँ। ओह, यह जरूर एक कौवा होगा। मैं भी एक शिशु कौवा हूँ। देखो, मैं भी काऊ काऊ कर सकता हूँ। फिर क्या हुआ तोते चाचा? सभी पक्षी आपस में लड़ने लगे। सभी अपने आप को सबसे अच्छा बता रहे थे। चारों ओर बहुत शोर मच गया। शोर की वजह से वृक्ष पर के पक्षियों का राजा बूढ़ा समझदार उल्लू जाग गया। मैं जानता हूँ तोते चाचा, उल्लू रात में जागते हैं और दिन के समय सोते हैं। ठीक कहा। उल्लू उठकर पक्षियों से मिलने आया। वह पक्षियों को देखकर बोला, तुम सब चुप हो जाओ। इतनी जोर से आवाज क्यों कर रहे हो? तुम सब किस बात पर लड़ रहे हो? इस प्रकार से लड़ना बेवकूफी है।
तुम सब अपनी अपनी तारीफ कर रहे हो और दूसरों से लड़ रहे हो। ऐसा करना गलत है। तुम सभी अपने आप में खास हो। तुम सबकी चोंच पंजे, पंख और यहाँ तक कि आवाज भी भिन्न है, मगर तुम सभी पक्षी हो। देखो, मैं भी तुम सबसे कितना अलग हूँ। मैं अपनी गर्दन को पीछे भी घुमा सकता हूँ। अगर हम सभी एक से दिखते, एक सा भोजन करते, एक ही तरह के स्थान पर रहते और एक सी आवाज करते तो क्या होता? जरा सोच कर देखो, संसार कितना उदासीन होता। अब लड़ाई बंद करो और जिंदगी का आनंद लो। तोते चाचा, उल्लू राजा तो सचमुच बहुत समझदार था। उसने पक्षियों को कितना अच्छा सुझाव दिया। नहीं तो हम सभी पक्षी मनुष्यों की तरह लड़ते रहते। ठीक कहा। सभी पक्षी अपनी इस लड़ाई के लिए शर्मिंदा थे। उन्होंने अपने राजा उल्लू से और आपस में सभी से माफी मांगी। उस दिन के बाद सभी मित्र बन गए और मिलजुल कर खुशी खुशी रहने लगे। तोते चाचा, हमें आपकी कहानी समझ आ गई है। आप हमें मजाक उड़ाने के लिए चूजे से माफी मांगनी चाहिए। चूजे, हम बहुत शर्मिंदा हैं। तुम ऊंचा उड़ नहीं सकती तो क्या हुआ? तुम बहुत खास हो। लोग तुम्हें बहुत पसंद करते हैं और अपने घर में पालते भी हैं। माफ कर दो मेरे दोस्त। क्या तुम हमें माफ कर दोगे? क्या तुम फिर से हमारे मित्र बनोगे? कोई बात नहीं। हाँ, मैं तो अब भी तुम सबका दोस्त ही हूँ। अब मैं उदास नहीं हूँ। तोते चाचा, यह तो बड़ी अच्छी कहानी थी। पक्षी एक दूसरे से कितने भिन्न हैं। तुमने ठीक कहा चूजे। पक्षी एक दूसरे से कितने भिन्न दिखते हैं। कुछ सारस की तरह लंबे हैं तो कुछ चिड़िया की तरह बहुत छोटे। बतख जैसे कुछ पक्षी पानी में रहते हैं, जबकि बहुत से पक्षी जमीन और पेड़ों पर रहते हैं। उनके पैर भी खास होते हैं। हाँ, मैं जानता हूँ। बतख के पैर बहुत अलग होते हैं। इससे उन्हें पानी में तैरने में मदद मिलती है। मगर कुछ पक्षियों की टांगे लंबी और पतली होती हैं। ऐसी टांगे उन्हें चलने और दौड़ने में बहुत मदद करती हैं। ठीक कहा। अब मेरे पैरों को ही देखो, ये कितने भिन्न हैं। इससे पेड़ की टहनियों को पकड़ने में मुझे बहुत मदद मिलती है। पक्षियों का भोजन भी भिन्न होता है। मुझे अमरूद और हरी मिर्च पसंद है।
चूजे, तुम्हें तो दाना पसंद है। तुम्हारे मित्र कठफोड़वे को कीड़े खाना पसंद है। कुछ पक्षियों को मछली खाना अच्छा लगता है। तोती चाचा, मुझे फल खाना पसंद है। मैं जानता हूँ कि गिद्ध और कौवे को मरे हुए पशु खाना अच्छा लगता है। तोती चाचा, अब मुझे घर जाना चाहिए। मेरी माँ मुझे ढूंढ रही होगी। आओ प्रिय चूजे, अब चले अपने मित्र को अलविदा कहकर मेरी पीठ पर बैठ जाओ। अच्छा, अलविदा मित्रों। सुप्रभात मीनू, सुप्रभात कीनू, तुम क्या कर रहे हो? ओ तोते, सुप्रभात। देखो, मैंने इन पंखों से एक गौरैया बनाई है। देखो, मैंने इन पंखों से एक तोता बनाया है। मगर चीनू, तुम्हें पंख कहाँ से मिले? पंख तो हम पर ही हैं। मैंने इन्हें जमीन से उठाया है। मैंने इन्हें पेड़ के नीचे गिरा देखा और उठा लाया। ओ चूजे, घबराओ मत, चीनू ठीक कह रहा है। उसने जमीन से ही पंख उठाए होंगे। हम पक्षियों के पुराने पंख समय समय पर अपने आप झड़ते रहते हैं, फिर उसी स्थान पर नए पंख उग जाते हैं, समझे? ओह, मुझे तो डर लग रहा था। मुझे तो उड़ने के लिए अपने पंखों की जरूरत होती है। मेरे पंख मुझे गर्म भी रखते हैं। तोते चाचा, देखो, आपके पंख मेरे पंखों से बहुत अलग हैं। आपके पंखों का रंग हरा है और मेरे पंखों का रंग तो पीला है। ठीक कहा चूजे। देखो, हमारे पंखों का आकार और लंबाई भी अलग है। तोते, तुम सभी पक्षी एक दूसरे से कितने अलग हो, मगर तुम सभी बहुत सुंदर हो और बहुत खास भी हो। हम तुम सबको बहुत प्यार करते हैं। आपने देखा कि पक्षी एक दूसरे से किस प्रकार भिन्न हैं। हमारे पास विभिन्न कामों के लिए खास तरह की अलग अलग चोंच और पंजे हैं। हमारा खाना भी एक दूसरे से कितना भिन्न है। हमारे पंख और हमारा रंग भी अलग है। हम विभिन्न स्थानों पर रहते हैं, जैसे जमीन, पानी या पेड़ पर। मगर हम सब एक बड़े खुशहाल परिवार की तरह रहते हैं। हमें भी आप सब लोग बहुत अच्छे लगते हो, इसलिए कृपया आप लोग हमें नुकसान न पहुंचाएं। क्या आप भी हमें मीनू और चीनू की तरह प्यार करेंगे?
क्या हम पक्षियों को उनकी भोजन से मिलाएं? चील, मांस, बतख, नन्ही जलचर, गोरैया, मूंगफली और अनाज, कठफोड़वा, कीड़े, तोता, हरी मिर्च, चील, मांस, बतख, नन्ही जलचर, गोरैया, मूंगफली और अनाज, कठफोड़वा, कीड़े, तोता, हरी मिर्च, आओ अब पक्षियों की चोंच मिलाने में बस की मदद करें। तोता, बतख, कठफोड़वा,
फर्जी पक्षी, चील, आओ पंख के रंग को सही पक्षी से मिलाने में बस की मदद करें। तोता, हरा, कौवा, काला, कबूतर, सिलेटी, मोर, नीला हरा, राजहंस, सफेद, कोयल, काला, तोता, हरा, कौवा, काला, कबूतर, सिलेटी, मोर, नीला हरा, राजहंस, सफेद, कोयल, काला। दोस्तों,
पक्षी अपनी कुछ पहचान बता रहे हैं। क्या हम उनके नाम बताने की कोशिश करें? सुंदर है मेरे पंख, बरसात में मैं नाचूं छमाछम। नीली लंबी गर्दन है मेरी, चोंच से खाना खाता मैं। बताओ कौन हूँ मैं? मोर। हरे पंखों वाला हूँ मैं, सभी जगह नजर आता हूँ मैं। लाल रंग की चोंच हमारी, बोलूं मैं हर बात तुम्हारी। बताओ कौन हूँ मैं? तोता। काव काव करता हूँ मैं, सभी तरफ दिखता हूँ मैं। सभी चीजों को खाता हूँ मैं, साफ करने में भी हाथ बटाता हूँ मैं। बताओ कौन हूँ मैं? कौवा। दाना खाना मुझको है भाता, अपने पैरों से दौड़ लगाता। मेरे सफेद अंडे तुम खाते, खा के बहुत खुश हो जाते। बताओ कौन हूँ मैं? मुर्गी। दोस्तों, क्या तुम बताओगे कि इन पक्षियों को आपने कहाँ देखा है? पानी में, पेड़ पर, घर में या उड़ते हुए? बतख, पानी में, कठफोड़वा, पेड़ पर, चील, उड़ते हुए? मुर्गी,
घर में राजहंस, पानी में तोता, घर में उल्लू, पेड़ पर कबूतर, घर में बतख, पानी में कठफोड़वा, पेड़ पर चील, उड़ती हुई, मुर्गी, घर में राजहंस, पानी में तोता, घर में उल्लू, पेड़ पर कबूतर, घर में